सो ब्लॉग आज मोल्टो मोबिल बाइक पे घुसाना है और कैसे लगाना है, चेंज करना है, आप लोगों को बताऊंगा। ये मैंने परचेस किया है, उसको अभी साइड में रखते हैं। अभी इसको कैसे लगाना है और कैसे खोलना है मैं दिखाऊंगा। और ये पुराना वाला ज़्यादा हीट हो जाता है, गाड़ी हॉट हो जाता है, एकदम गर्म, इसलिए उसको चेंज करना है। वो ज़्यादा हो गया अभी, समझ रहे हो ना, 2-3 महीना हो गया, इसके ज़्यादा होगा एक्सेस नहीं किया है। तो यहाँ से आपको दिखा होगा, हाँ ये बोल्ट उतारने के बाद चेंज करना है। चेंज कैसे करते इसको बाद यहाँ से इसको थोड़ा अनलॉक कर लेते, खोल लेते। इसको भी देखना है मोबिल कैसा हुआ, आपको कलर पूरा दिखा देते हैं मोबिल का कलर कैसा हुआ। तो ये निकल गया और देखिए एकदम पूरा ब्लैक कैसा हो गया कलर। और उसका बाद इसको दिखाते अंदर लेके, रुक जाओ आपको दिखाएगा कि नहीं। ये देखिए कैसा हुआ कलर। सो उसको अभी यहाँ पे इसको रखते हैं। देख लिया होगा, नहीं भी दिखा होगा, कैमरा पे इतना नहीं दिखा रहा है। तो उसको यहाँ से बैक हो जाते हैं। जैसा कि देख रहे हो, आज मेरे गाड़ी पे, बाइक पे मोबिल चेंज करना है। वो पुराने वाले को निकाल के नया वाला डालना है। तो बता भाई ये हुआ क्या है कि मैंने मोबिल, आज ये ऑयल का प्रोग्रामिंग है और ये मैं डालूँगा। हुआ था कि 6 महीने हो गया है, मुझे ख्याल ही नहीं था, ऐसे मुझे याद नहीं था कि मोबिल गाड़ी में है और मुझे चेंज करना चाहिए। गाड़ी का साउंड एंड गाड़ी ज़्यादा हॉट गर्म हो जाती है, चलाने में बहुत दिक्कत आती है। तो मैं ये अभी खुलता हूँ और कैसे निकलता है मैं आप लोग को दिखाता हूँ वीडियो में। तो मेरे साथ बने रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन एंड शेयर भी करना है, करिए। खुल गया और ये देखो गिरने लगा। बस अभी ये मैं गिराऊंगा नहीं, उसको रखूंगा और बाद में एक काम का आएगा चेन में देने के लिए। इससे चेन ब्रेक लेना पड़ेगा, चेन भी क्लीन करना पड़ेगा, बस ये मारने के लिए, समझ रहे हो ना। ख़त्म, हाँ ख़त्म हो गया पूरी तरीके से खत्म। सेम फिर उसको इस तरह से उसको नाट को दोनों पहले जैसा लगाना है और उसको पूरा टाइट करना है, क्योंकि ऑयल अगर लीकेज हो गया तो कोई काम का नहीं है, गाड़ी में प्रॉब्लम आ सकता है। उसको पूरा टाइट करना है। सो ब्लॉग पूरा टाइट करना है, टाइट हो जा रहा है एंड हो गया टाइट। हाँ भाई पूरा टाइट हो गया है, फिर से देखना है, टाइट तो हो गया। फिर से एक बार टाइट करके देख लेते हैं टाइट होता है कि नहीं। अगर ऑयल लीकेज हो गया तो भाई चूना लग जाएगा 350 रुपया। हाँ, और गाड़ी में भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो हम लोग ये तो टाइट हो रहा है। हाँ भाई टाइट हो रहा है, मैंने तो गलती कर ली थी, अगर अभी नहीं ट्राई कर रहा था। हाँ अभी टाइट हो रहा है, पूरा टाइट हो गया, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसको लगा के रख देते हैं। और ये देखो मोबिल खोलना है, ये नया वाला मोटोल का जो 350 रुपया लिया है। और ये हम लोग KTM शोरूम में जाओगे तो यही देगा आपको लगाने के लिए। मेरे की से खोल रहा हूँ अभी, उसको डालते मज़ा देखो डालने का। तो ब्लॉग फिर से मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। रुकिए अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है, मेरे पास सुन लीजिए प्लीज़ फ्रेंड।
अगर आप लोग मेरी ये वीडियो चाहती है और मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। और लाइक शेयर सब्सक्राइब मारते रहो भाइयों। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय बाय।